हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कैसे हम इस पापड़ को हम रोस्ट कर सकते हैं माइक्रोवेव में बहुत इजीली और बहुत अच्छे तरीके से। माइक्रोवेव को हम सेट करेंगे 50 सेकेंड्स के लिए। इस तरह से, और इसे हम इसके अंदर में डाल देंगे। ये आप ऐसे भी डाल सकते हैं विदाउट प्लेट के भी, तभी भी रोस्ट हो जाएगा। ये 50 सेकेंड्स में हम स्टार्ट कर देंगे इसे। सॉरी, माइक्रोवेव को खोल के हम चेक करेंगे इसे। अब बिल्कुल परफेक्टली ये रोस्ट हो गया अच्छे से। इसे हम बाहर निकालेंगे और ये बिल्कुल परफेक्टली बेक हो गया है, रोस्ट हो गया है। और देख सकते हैं आप, बिल्कुल कुरकुरा हुआ है ये हर तरफ से। इसे हम तोड़ेंगे। अब बिल्कुल ये क्रिस्पी और टेस्टी बनी हुई है। इसी तरह से आप पापड़ रोस्ट कर सकते हैं और इसे आप मसाला पापड़ भी बना सकते हैं अपने मनपसंद, ऊपर गार्निशिंग करके टमाटर, खीरा, प्याज और धनिया पत्ती, नींबू, चाट मसाला देके आप बिल्कुल मसाला पापड़ भी बना सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई चैनल। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे जरूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस जरूर करें, जिससे आपको नोटिफिकेशन हमेशा आएंगी हमारी रेसिपीज की। थैंक यू वेरी मच।